हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हमारे पास जो है ये NS200 NS बाइक है, NS160 बाइक है। तो ये देखिए NS160 है। और देखिए आज ये गाड़ी हमारे पास आई है और ये गाड़ी जो है अभी थोड़ा सा मैंने इसको साफ़ किया है। ये गाड़ी काफ़ी टाइम तक जो है खड़ी रही और इसमें देखिए एक आवाज़ का है जो नॉइज़ आ रहा है इंजन से। तो इंजन का एक प्रॉब्लम आ रहा है इस गाड़ी में। तो पहले गाड़ी में दिखा देता हूँ आपको। गाड़ी जो है ये इस तरह का इंजन है, इसमें 160 है। तो देखिए इसमें एक साउंड क्रिएट हो रहा है और गाड़ी ज़्यादा नहीं चली है, कुछ ही ज़्यादा किलोमीटर नहीं चली। अभी बैटरी वगैरह इसका जो है डेड है। तो बैटरी डेड है, इसका बैटरी चार्ज करेंगे। और पहले जो है ये स्टार्ट हो रही है। अभी इनको काफ़ी दिन बाद जो है स्टार्ट किया है। अभी इसमें एक नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा है, तो वो पहले मैं नॉइज़ सुना देता हूँ आपको। देखिए पहले जो है मैं इसको स्टार्ट कर लेता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसमें से देखिए इंजन से एक साउंड आ रहा है। इंजन से एक साउंड आ रहा है इसमें। तो और कभी कभी ये गाड़ी जो है वाइट स्मोक भी फेंकती है। तो इसका पिस्टन और क्रैंक में दोनों में साउंड है। तो इस गाड़ी में देखिए प्रॉब्लम क्या है कि इस गाड़ी में पता नहीं चल पाता है कि क्रैंक का साउंड पिस्टन का साउंड किस तरीके से आ जाता है। ये गाड़ी और ऑयल जो है इससे बार बार जो है ऑयल कम हो जाता है इसका। तो देखिए ऑयल कूल गाड़ी है। तो आज इसका इंजन जो है वो अपन रिबिल्ड करेंगे पूरा कंप्लीट। जो पहले जो है इंजन को है डिसमेंटलिंग किया जाएगा। तो ये देखिए अभी इसका बैटरी में भी थोड़ा प्रॉब्लम है। इंजन चेक इंजन लाइट भी आ रहा है। तो देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। इसका इंजन जो है पूरा, और जैसे मैंने अभी इस गाड़ी को चलाया तो इसके पिकअप भी ड्रॉप कर रही है। पिकअप भी नहीं है इस गाड़ी में बिल्कुल भी। तो अभी इस गाड़ी का जो है इंजन जो है हम खोलने वाले हैं NS। तो फिर आगे दिखाता हूँ मैं इंजन में क्या प्रॉब्लम आता है इसकी। और फ्रेंड्स देखिए इसका इंजन ऑयल जो है वो निकल रहा है अभी NS का। जैसे मैंने अभी इसका हेड दिखाया आपको, तो ऑयल देखिए ऑयल में बिल्कुल ही ऐसे लग रहा है इसमें भी जैसे मिट्टी लगी हुई है ऑयल में। एकदम से गंदा ऑयल है और बहुत लेवल जो है बहुत ही कम है ऑयल का। ऑयल है ही नहीं बिल्कुल भी। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल भी इंजन ऑयल है ही नहीं इंजन में बिल्कुल भी जो है। इतने से इंजन ऑयल से जो है गाड़ी नहीं चलती है बिल्कुल भी। इंजन नहीं, ऑयल नहीं है। देखिए इसमें से 100-150 ml ऑयल निकला है। इस ऑयल में से देखिए ऐसी गाड़ी कैसे चलेगी। इसमें तो जैसे फुली सिंथेटिक ऑयल जो है वही यूज़ होता है। तो इंजन ऑयल है ही नहीं इस गाड़ी में बिल्कुल भी। तो मेरे को जहाँ तक लग रहा है पूरा कंप्लीट इंजन ही खोलना पड़ेगा, हाफ में भी नहीं होगा। तो इंजन को पूरे को जो है नीचे उतारेंगे और पूरा इंजन देखेंगे। जैसे हेड की कंडीशन है, ऑयल की कंडीशन है बिल्कुल। देखिए ऑयल इतना गंदा ऑयल है। तो इसका पूरा इंजन खोलते हैं। अभी आगे का वीडियो जो है मैं पूरा इंजन उतारने के बाद ही जो है आपको दिखा पाऊँगा। तो फ्रेंड्स इंजन डिसमेंटलिंग होने के बाद देखिए आप इंजन के अंदर देखिए, मैंने हेड खोल के देखा है तो इतना गंदा कंडीशन है। 20-25 हज़ार किलोमीटर गाड़ी चली है। और देखिए सबसे पहले तो जो इसका रोकर टूट गया है। ये जो रोकर है ये टूटा हुआ, ऑयल जाने के बाद भी टूट गया है। ये जो ऑयल है इसमें प्रॉब्लम है। देखिए कोई लोकल कंपनी का ऑयल है। पूरे इंजन में जो है मिट्टी हो रखी है। देखिए इंजन में जो है पूरे में मिट्टी है, गंदगी है बिल्कुल जो है ना, पूरी गंदगी हो रखी है एकदम से। ऐसे लग रहा है जैसे कोई मिट्टी लगी हुई, इसमें भी ऐसे लग रहा है। पूरा इतना नया इंजन और इसमें इतनी गंदगी। देखिए गंदगी बहुत ज़्यादा है इंजन में। तो हेलो फ्रेंड्स, देखिए NS का जो है पूरा इंजन जो है मैंने यहाँ उतार दिया है। इसका जो पूरा टोटल जितना भी है टैंक बोल्ट वगैरह और इंजन का जो ये चैम्बर है सब हमने पूरा इंजन जो है खोल दिया है। अभी देखिए पूरा इंजन खोलने के बाद जो है क्या प्रॉब्लम सामने आई है वो देखिए मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले जो हेड से शुरुआत कर लेते हैं अपन। तो देखिए हेड में जो है कार्बोरेटर साइड के जो वॉल है उनमें से ये वाला लीक कर रहा है। और जो एग्जॉस्ट वाली साइड में दोनों वॉल लीक कर रहे हैं। अभी मैंने इसमें पेट्रोल डाला तो ये दोनों वॉल लीक कर रहे हैं। तो वॉल इसके चेंज होंगे। और देखिए फिर इसके बाद जो है कैम शाफ्ट का ऊपर वाला जो बेरिंग है ये पूरा डैमेज है, इसमें से भी आवाज़ आ रहा था। और फिर उसके बाद जो है अपना बैलेंसर शाफ्ट क्रैंक की साइड में लगता है, इसके दोनों साइड के बेरिंग जो है बिल्कुल डैमेज है। इसमें ऑयल नहीं था, बिना ऑयल के चली ये गाड़ी, तो ये भी डैमेज है कंप्लीट। और अपने जहाँ तक है पिस्टन की बात, तो देखिए जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि पिस्टन में साउंड है, तो पिस्टन का साउंड नहीं था, वो साउंड था क्रैंक शाफ्ट में। अपनी पूरी क्रैंक में पिस्टन ओके था, बस वाइट स्मोक दे रहा था। इसकी देखिए रिंग का जो गैपिंग है इसमें ऑयल का प्रॉब्लम हुआ। ऑयल जो है इसमें ऑयल जो है कोई लोकल ऑयल यूज़ किया है। देखिए यहाँ से कट गया और इसका रिंग का गैपिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोनों रिंग का जो गैपिंग है वो एक साइड में आ गया है और जो रिंग साइन में जो कार्बन आ गया पूरा,
तो इसकी वजह से जो है ये वाइट स्मोक देने लग गई थी, और कुछ ज़्यादा दिन नहीं हुए, थोड़े दिन हुए इसको वाइट स्मोक देते हुए। तो पिस्टन अपना डैमेज है, केम शाफ्ट ये डैमेज है, और हेड में वाल डलेंगे। अब बात करते हैं इसके पिकअप को लेके। दूसरा पहले मैं आपको जो इसका क्रैंक बता देता हूँ। कनेक्टिंग रॉड में जो साउंड जो गाड़ी से आ रहा था वो कनेक्टिंग रॉड के अंदर से आ रहा था, और ये साइड वाला जो बेरिंग, ये बेरिंग ओके है, और ये बेरिंग जो है ये देखिए बिल्कुल भी जो है बहुत टाइट चल रहा है एकदम से ये बेरिंग अंदर से। तो जब अपना गाड़ी स्टार्ट होता है तब तो ये क्रैंक जो है चल जाता है, बस देखिए ऐसे घुमाने पे जो है बिल्कुल भी जो है टाइट चल रहा है ये बेरिंग। और बाकी अभी देखिए जो पिकअप है ये पूरा कंप्लीट असेंबली जो है इस गाड़ी में बिल्कुल भी पिकअप नहीं था। तो देखिए मैं आपको सब कुछ दिखा देता हूँ। सबसे पहले देखिए ये पूरा डैमेज है, इसमें प्ले है पूरे में, और यहाँ से जो है बीच में से ये कटा हुआ है, ये भी ये कंप्लीट चेंज होगा पूरा। इसको रिपेयर नहीं चलेगा, इस गाड़ी में रिपेयर नहीं चलेगा। पिकअप जो है ज़्यादा टॉर्क वाली गाड़ी है ये, तो इसमें जो है वो नहीं चलेगा। और अभी देखिए बात करते हैं क्लच प्लेट की। तो देखिए नई जब क्लच प्लेट आती है तो कुछ इस तरीके से दिखाई देती है, और आप ये 2 क्लच प्लेट जो है ये देख रहे हैं बिल्कुल जो है पूरे डैमेज है, कुछ है ही नहीं इसके अंदर से। जो लेदर है वो पूरा जो है छूट गया है इनका। और ये प्रेशर प्लेट, क्लच प्लेट और हब सेंटर भी पूरे कटे हुए हैं। मतलब क्लच की असेंबली जो है पिकअप को लेके पूरी कंप्लीट चेंज होगी। क्लच का पूरा पोर्शन जो है वो चेंज होगा। इस कटोरे में भी जो है इसमें भी आवाज़ आ रही है हब में, और हब सेंटर जो है दोनों कट गए। यहाँ से देखिए हब सेंटर जो है पूरे कटे हुए हैं, बिल्कुल भी पिकअप नहीं आ रहा है। और मैं आपको बता दूँ इसमें कौन सी वाली क्लच प्लेट है। ये क्लच प्लेट वही है जो NS 200, RS 200, KTM 200 और RC 200, ड्यूक 200 में जो 2-3-4 बाइक में लगती हैं वही क्लच प्लेट है ये। NS RS में भी ये लगती हैं 200 में, वही क्लच प्लेट है ये। और टाइमिंग चेन आप चला सकते हैं वापस, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, इतना साउंड नहीं है फिर भी जो है। और बाकी इसके बैलेंसर गियर वगैरह है, वो गियर में जो है ये इधर गियर बॉक्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। गियर बॉक्स को जो है पूरा क्लीन करके अच्छे से जो है पूरा फिटिंग करेंगे। देखिए पिकअप का जो पोर्शन है वो ये है कंप्लीट, और अपना वॉल चेंज होंगे, क्रैंक का काम होगा, और बैलेंसर शाफ्ट के दोनों बेरिंग चेंज होंगे, केम का बेरिंग चेंज होंगे, रोकर चेंज होंगे, और ये चेंज होगा। और पिस्टन में हम देखते हैं बोर नहीं करवाएंगे, सिलेंडर किट जो है कंप्लीट डालेंगे पूरा। तो देखिए इंजन का जो है फिटिंग का मैं आपको आगे का जो है बाद में बताता हूँ।